देगी या वैसी जगह आ गई है जहाँ पर ये फ़ोन की जो माया है ना खत्म ही होती जा रही है। यहाँ पे आके ना कोई फोटो खिंचवा रहा है, ना कोई सेल्फी ले रहा है, ना कोई वीडियो बनवा रहा है। बस सब यही सोच रहे हैं कैसे ना कैसे ऊपर तक पहुँच जाए। कुछ भी तो नहीं है जो हम नेचर सोचते हैं ना, ये वही है, अलग ही दुनिया में आ गए।